तुम्हें सोना नहीं मिल सकता, समझे तुम? कभी भी नहीं। ये मेरे भी बस में नहीं है। यही प्लान की नीति है, सोना गैंग को बचाने के लिए है। वो तुम्हें कभी नहीं मिलेगा। समझो, अगर तुम गोली चलाओगे तो सिर्फ खून और बर्बादी ही बर्बादी मिलेगी। मैंने कहा था तुमसे, दोनों जीतेंगे या हारेंगे। कान्हा, अब तो मान लो, तुम बाजी हार चुके।